तो दोस्तों गाड़ी तो ना जाने कब खरीदेंगे, लेकिन कार डिलीवरी का वीडियो जरूर देखें। पूरा वीडियो देखो आप। एक कार खरीदने जाते हैं अपन, लेकिन नहीं जाते जाते घर बैठे आप देखो कार डिलीवरी कैसे होती है दोस्तों। कार डिलीवरी के लिए लोग कितना उत्साहित होते हैं, कितनी खुशी होती है लोगों को कार खरीदते टाइम। तो आप इस सामने देख सकते हो नज़ारा, लोगों को, परिवार की, फैमिली की खुशी है। आप सामने देखो वैगनआर कार दोस्तों, काफ़ी अच्छी गाड़ी है, बढ़िया गाड़ी है, लो मेंटेनेंस की गाड़ी है, बिल्कुल लो मेंटेनेंस चलने वाली है दोस्तों। रीसेल में